ફરી એક નવા વિડીયોમાં આપ સૌ વિદ્યાર્થી મિત્રોનું સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ પાંચ સ્વ અધ્યયન પોથી ભાગ એક આપણે એમાં હિન્દીનું સોલ્યુશન આપણે જોવાના છીએ પાઠ એક જે છે યાતાયાત એના વિશે આપણે માહિતી મેળવવાના છીએ તો વિડીયોના અંત સુધી તમામ વિદ્યાર્થી મિત્રો બન્યા રહેજો શરૂઆત કરીએ નીચે દઈએ ગઈએ ફૂલો કે ચિત્રો કે નામ પટઘર પહોંચાનીએ ગુજરાતીમાં હજારી ગોટા અને હિન્દીમાં પછી આ સદાબહાર એને બારમસી કહેવાય ગુડહલ એને જાસુદ કહેવાય બેલા એને મોગરા કહેવાય પછી તો કુમદી આવે કેતક એટલે કે કેવડ ગુલમોહર પછી જુહી પછી છે પારિજાત પછી રાત્રાણી સૂરજમુખી અને છમેલી આ રીતના ચિત્રો પેલા છે એને આપણે જોયા अब आप आगे नित्य दिए गए यातायात के साधनों के नाम पढ़कर पहचानिए वस्तु जावा से तो आ साइकल से पी स्कूटर पी मोटर साइकल रिक्शा कार ट्रक बस रेलगाड़ी बेलगाड़ी ऊंट गाड़ी, बेल गाड़ी, गाड़ी लेके एट्ले घोड़ा गाड़ी नाव एट्ले होड़ी जहाज़ हवाई चित्र का अवलोकन प्रश्न के उत्तर दीजिए जवाब, तो जवाब आप दी चित्र में जो फूल दिखाई देते हैं उनके नाम लिखिए तो इसमें सूरजमुखी गेंदा गुलाब बारमसी और समेली दूसरा प्रश्न चित्र में जो फूल नहीं दिखाई देते उनके नाम लिखे तो चंपा और कमल तीजो प्रश्न से फूल कौन कौन से रंग के होते हैं तो सफेद लाल पीले केसरी गुलाबी रंग के होते हैं फूल का उपयोग कहाँ कहाँ होता है तो फूल का उपयोग पूजा में माला में सजावट में गुच्छ बनाने में होता है निम्नलिखित चित्र के आधार पर प्रश्नों का जवाब अट्ले प्रश्नों जवाब से के चित्र में देखकर यातायात के साधनों की सूची बनाइए तो चित्र में रिक्शा बस नाव जहाज दिखाई दे रहे हैं है तो उन यातायात के साधनों के नाम बताइए जो चित्र में नहीं है तो साइकिल स्कूटर मोटरसाइकिल कार ट्रक रेलगाड़ी बैलगाड़ी ऊँटगाड़ी तांगा हवाई जहाज़ हेलीकॉप्टर आदि यातायात के साधन चित्र में नहीं दिख रहे सही विकल्प सुनकर कोष्टक में सही का निशान कीजिए तो तीन पहियों वाला साधन कौन सा है तो रिक्शा दूसरा क्वेश्चन किस साधन में पहिए नहीं होते तो जहाज में किस साधन में मुसाफरी करने के लिए टिकट लगता है ट्रेन चार पहियों वाला साधन कौन सा है तो कार मुफ्त में मुसाफरी करने के लिए किस साधन का उपयोग करेंगे बेलगाडे किस फूल को गुड़हल भी कहते हैं जासूद हमारे देश का राष्ट्रीय फूल कौन सा है कमल यातायात के साधनों के दो दो नाम लिखिए तो लिख देते हैं दो पहिए वाले साधन तो साइकिल और स्कूटर तीन पहिए वाले साधन तो रिक्शा और साइकिल मोटरसाइकिल चार पहियों वाले साधन तो कार और ट्रेक्टर चार से अधिक पहियों वाले साधन तो ट्रक बस ट्रक पर चलने वाले साधन तो ट्रक और बस सॉरी सड़क पर पी हवा में उड़ने वाले साधन तो विमान हवाई जहाज तो दोनों है हेलीकॉप्टर पानी में चलने वाले साधन तो नाव और जहाज पीछी निम्न निम्नांकित टिकट टिकटों के आधार के प्रश्न के उत्तर दीजिए टिकट से प्रश्न होना जवाब से एक रेलगाड़ी ने डेपो नीचे जी से जी एस आर टी सी तो ट्रेन का टिकट कहाँ से कहाँ तक का है तो ट्रेन का टिकट मुंबई सेंट्रल से अहमदाबाद तक का है पीछी दूसरा क्वेश्चन टिक ट्रेन की टिकट का किराया कितना है तो ट्रेन की टिकट का किराया दो सौ चार रुपया है ट्रेन का टिकट किस दिनांक का है तो ट्रेन का टिकट ग्यारह ग्यारह दो हजार ग्यारह का है, है बस के टिकट का किराया कितना है बस के टिकट का किराया इक्यानवे है बस का टिकट कहाँ से कहां तक का है बस का टिकट हडद से शिलोडा तक का है बस का टिकट नंबर कौन सा है तो बस का टिकट नंबर वन जीरो जीरो एट सेवन टू जीरो है दोनों चित्र देखकर उनके बीच का भेद स्पष्ट करते हुए तीन अंतर बताइए तरन तरफावत आप गिदा से तो आखी दिए जो पहले चित्र में तीन पत्थर दिखते हैं दूसरे चित्र में चार पत्थर दिखते हैं पहले चित्र में हंस बाई और उड़ रहा है तो दूसरे क्षेत्र में उड़ रहा है पहले क्षेत्र में दो बादल है दूसरे क्षेत्र में तीन बादल है निम्नलिखितोरी नि... नि... सातवां प्रश्न नीचे लिखे गए वाक्यों को सही क्रम में लगाकर कहानी लिखिए तो क्रम आप दीधेला है एक अँ एक तर चार पाँच ने छ नीचे अपने लखवा क्रमश तो जो एक सरवाहा था वह बकरिया ने जंगल में जाता था सरवाहे को एक दिन मजाक सूझी वह जोर जोर से चिल्लाया बरसावो बचाओ बाघ आया, आया। गांव वाले दौड़ते आए लेकिन बाघ को न देखकर कर करते हुए वापस चले गए चरवाहा बार बार ऐसा करता रहा और गांव वाले उसके मजाक का शिकार बनते गए एक दिन छसमुस बाघ आया और बकरियों को खाने लगा सरवाहे की छिल्लाने पर भी गांव वाले नहीं आए <coughs> मातृभाषा में अनुवाद कीजिए आकाश में विमान उड़ रहा है तो आकाश में विमान उड़ी रही। छे। रिक्शे में धुआं निकल रहा तो रिक्शा में थी धुमाड़ो निकले धुमाड़ो निकली रहो આંગામે બેઠને કા મજા આવતા હે તો ઘોડાગાડીમાં બેસવાની મજા આવે છે મનોજ કે ઘર સાયકલ ખડી હે તો મનોજના ઘરે સાયકલ ઊભી છે ફૂલ મેં હમે ખુશ્બુ દેતા હે ફૂલ હમે ખુશ્બુ દેતા હે તો ફૂલ આપણને સુગંધ આપે છે મંદિર મેં ફૂલ ચડાય જતા તો મંદિરમાં ફૂલ ચડાવવામાં આવે છે આ રીતનું સરસ મજાનો પાઠ ગિનતી એનું આખું વિડીયોમાં કે આપણે આખી જે પાઠ છે એનું સોલ્યુશન જોયું તો વિડીયો અહીં પૂર્ણ કરીએ છીએ જો વિડીયો ગમે તો લાઈક શેર અને સબસ્ક્રાઈબ કરવાનું ભૂલતા નહીં જેથી કરીને અમારા નવા વિડીયો તમને સૌથી પહેલાં મળે તો હવે મળીએ બીજા વિડીયોમાં